नमस्कार दोस्तों, टारगेट मेडीजी में आपका स्वागत है। कैसे हैं दोस्तों आप लोग। दोस्तों ये हमारा थर्ड वीडियो है। इसके पहले दो वीडियो जियोग्राफी के हैं जिसमें हमने चर्चा किया था पृथ्वी का आंतरिक स्वरूप, और जो हमारा सेकेंड वीडियो था उसमें हमने वायुमंडल के बारे में चर्चा किया था। दोस्तों आज जो हमारा टॉपिक है वो है दोस्तों स्थल मंडल, जिसे हम सैल मंडल भी कहते हैं। दोस्तों जियोग्राफी का ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है और अक्सर करके इससे क्वेश्चंस आते ही रहते हैं तरह तरह के एग्जाम्स में। तो दोस्तों आज हम स्थल मंडल पर चर्चा करने वाले हैं दोस्तों कि स्थल मंडल क्या है। दोस्तों पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था, पिछले वीडियोस में, कि जो है वायुमंडल के बारे में पढ़ा था। उसी तरह दोस्तों पृथ्वी की जो बाह्य सतह होती है उसको दोस्तों चार भागों में बांटा गया है। स्थल मंडल जिसे लिथोस्फीयर बोलते हैं, जल मंडल जिसे हाइड्रोस्फीयर बोलते हैं, वायुमंडल जिसे एटमॉस्फेयर बोलते हैं, और जैव मंडल जिसे बायोस्फीयर बोलते हैं। तो दोस्तों उसी चार भाग का ये एक पार्ट है स्थल मंडल, जिसे लिथोस्फीयर बोलते हैं, सैल मंडल भी बोलते हैं। तो दोस्तों समझते हैं पहले कि ये स्थल मंडल होता क्या है। ये क्या है स्थल मंडल। दोस्तों पृथ्वी की जो संपूर्ण बाह्य परत है, जो संपूर्ण बाहरी परत है पृथ्वी की, जिस पर महाद्वीप और महासागर स्थित है दोस्तों, वही स्थल मंडल कहलाता है। दोस्तों जैसा कि हम देख सकते हैं कि महाद्वीप है, महासागर है, और ये महाद्वीप और महासागर यही दोनों मिलकर के जो है स्थल, महाद्वीप और महासागर यही मिलकर के पृथ्वी के स्थल मंडल का निर्माण करते हैं। तो हम इसको फिगर से समझ सकते हैं कि स्थल और महाद्वीप जो है प्लस महासागर, इन तीनों से ही हमारे स्थल मंडल का निर्माण होता है। ये पृथ्वी की बाह्य परत को हम कहते हैं स्थल मंडल, जैसा कि आप फिगर को देख सकते हैं। दोस्तों अगर रेशियो की बात करें तो स्थल प्लस महाद्वीप का जो रेशियो है वो 29% है, और ये सभी जानते हैं कि हमारे पृथ्वी के स्थल मंडल पर 71% जो है महासागरीय जल उपस्थित है, जो कि विभिन्न रूपों में उपस्थित है, बर्फ, ग्लेशियर्स और भी रूपों में। तो दोस्तों हम समझ सकते हैं कि 71% महासागरीय जल है और 29% जो है स्थल और महाद्वीप है। और दोस्तों फिगर से हम ये देखते हैं कि ये जो क्रस्ट है दोस्तों, क्रस्ट में जो है चट्टानें होती हैं। अब चट्टान क्या है, कैसे होती है दोस्तों, ये समझते हैं। जो क्रस्ट का मतलब ये कह सकते हैं आपकी स्थल मंडल का जो सबसे कठोर भाग होता है, जो सबसे हार्ड पार्ट होता है दोस्तों, उसे ही हम चट्टान कहते हैं, रॉक्स कहते हैं। दोस्तों ये हम फिगर से समझ सकते हैं कि ये मेंटल है एंड ये क्रस्ट है। तो इस स्थल मंडल में जो क्रस्ट है, इसके सबसे जो है कठोर भाग को जो है हम रॉक्स कहते हैं, चट्टाने कहते हैं। चट्टानों के प्रकार पे भी अभी आएंगे दोस्तों, उससे पहले हम समझ लेते हैं कि स्थल मंडल पे कुछ और इंपॉर्टेंट बातें समझ लेते हैं दोस्तों। तो स्थल मंडल पे दोस्तों जो सबसे ऊंचा भाग है, जो सबसे ऊंचाई पर स्थित है, वो है माउंट एवरेस्ट। जो है सभी जानते हैं दोस्तों कि सर्वाधिक ऊंचाई जो है स्थल मंडल पर माउंट एवरेस्ट की है, जिसकी 8,850 मीटर ऊंचाई है। हम समझ सकते हैं कि कितनी ऊंचाई है ये। और दोस्तों अगर गहराई की बात करें, जो कि तो गर्त की बात करें, गहराई की बात करें दोस्तों, तो सबसे गहरा हिस्सा जो है ये दोस्तों मरियाना गर्त है। 11,022 मीटर गहरा है दोस्तों। स्थल मंडल पे सबसे गहरा भाग मरियाना गर्त है। और अगर दोस्तों ये बात करते हैं कि स्थल मंडल में कौन कौन से तत्व होते हैं, आखिर स्थल मंडल है तो ये किसी न किसी तत्वों से मिलकर ही बना होगा। तो दोस्तों स्थल मंडल के अगर तत्वों पर नजर डालें तो दोस्तों देख सकते हैं कि तत्व जो है वो है ऑक्सीजन है, सिलिकॉन है, एल्यूमिनियम है और फेरस है। तो दोस्तों यही कुछ तत्व हैं जो मिलकर के पृथ्वी के स्थल मंडल को जो है स्थल मंडल का निर्माण करते हैं। और फिर दोस्तों हम आते हैं चट्टान पे, जो सबसे पृथ्वी का हार्ड भाग होता है, सबसे ज्यादा स्थल मंडल का हार्ड भाग होता है दोस्तों, वो होता है चट्टान। अब समझते हैं चट्टानों के टाइप्स क्या हैं, चट्टानों के प्रकार दोस्तों, टाइप्स ऑफ रॉक्स। अगर देखें दोस्तों तो चट्टानों के 3 प्रकार होते हैं। पहली जो प्रकार है वो है आग्नेय चट्टान। दोस्तों आग्नेय चट्टान की विशेषता यह है कि ये मैग्मा और लावा के जमने से बनती है।
आपने सुना होगा कि जब ज्वालामुखी से जो मैग्मा निकलता है या लावा निकलता है, ये वही है दोस्तों, ये मैग्मा और लावा वही है। इसी के जमने से दोस्तों आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। अगर दोस्तों आग्नेय चट्टानों की विशेषताओं की बात करें, इसमें क्या क्या चीजें मिलती हैं, तो दोस्तों इसमें हमें बेसाल्ट मिलता है, पिगमाइट मिलता है, ग्रेवो मिलता है दोस्तों। और अगर कुछ और विशेषताओं की बात करें आग्नेय चट्टानों की, तो ये आर्थिक रूप से बहुत सशक्त चट्टानें हैं। मतलब जिसे कह सकते हैं कि जो धात्विक खनिजों से भरी हुई हैं। हमें जो धात्विक खनिजें प्राप्त होती हैं, विभिन्न प्रकार की धातुएं प्राप्त होती हैं, अगर हम कहें तो आग्नेय चट्टानों से ही धात्विक खनिजों की प्राप्ति होती है। इसीलिए हम इसे आर्थिक रूप से सशक्त चट्टानें भी कहते हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कि कैसे आग्नेय चट्टानों की क्या क्या विशेषताएं हैं। और आग्नेय चट्टानों की अगर बात करें दूसरे प्रकार की चट्टान, तो वो है दोस्तों अवसादी चट्टान। अवसादी चट्टान पर अगर हम नजर डालें तो दोस्तों इसमें जीवाश्म उपस्थित रहते हैं। जीवाश्मों की उपस्थिति के कारण जो है ये अवसादी चट्टानें हैं। अगर इसमें से देखें दोस्तों क्या क्या हमें प्राप्त होता है अवसादी चट्टानों से, तो अगर बात करें तो चूना पत्थर मिलता है, डोलोमाइट मिलता है, सैल मिलता है, कोयला मिलता है, बलुआ पत्थर मिलता है दोस्तों। इतनी सारी चीजें जो है अवसादी चट्टानों से प्राप्त होती हैं। और अगर सबसे इसकी मुख्य बात करें तो ये खनिजों का अभाव होता है। अगर देखें तो अवसादी चट्टानों में खनिजों का अभाव होता है, मतलब कि अवसादी चट्टानों से खनिजों की कोई प्राप्ति नहीं होती है। मतलब कि इस जो ये परत है जो अवसादी चट्टान वाला, इसमें कोई भी खनिज उपस्थित नहीं होते हैं। तो हम देख सकते हैं दोस्तों हमने इन दोनों के बारे में समझा। और अगर नजर डालें तो जो है हमारी तीसरी प्रकार की जो चट्टान है वो है रूपांतरित चट्टानें। दोस्तों रूपांतरित चट्टानों की बात करें तो इसमें बहुत अत्यधिक ताप व दाब होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, अत्यधिक ताप व दाब होता है रूपांतरित चट्टानों में। और इससे जो हमें प्राप्त होता है वो है स्लेट। दोस्तों हमें यहाँ से स्लेट प्राप्त होता है जो है। तो इस प्रकार से दोस्तों हमने देखा कि किस प्रकार से जो है, एक बार शुरू से बातों को रिवाइज कर देते हैं कि स्थल मंडल क्या है दोस्तों। स्थल प्लस महाद्वीप 29% और महासागर का 71% जो है भाग जो है ये मिला देने से जो है ये स्थल मंडल का निर्माण होता है। शैल मंडल जिसे बोलते हैं, शैल मंडल में क्रस्ट जो है सबसे कठोर भाग क्रस्ट का जो होता है वो उसे हम चट्टाने कहते हैं। और अगर हम सबसे ऊंचाई की बात करें तो 8,850 मीटर ऊंचाई है माउंट एवरेस्ट की। गहराई की बात करें तो 11,022 मीटर गहरा है। स्थल मंडल के तत्वों को हमने देखा, ऑक्सीजन, सिलिकॉन जो है और भी ये तत्व हैं, एल्यूमिनियम वगैरह। तो इस प्रकार हम समझ सकते हैं। और अगर चट्टानों के टाइप्स ऑफ रॉक्स की बात करें दोस्तों तो 3 प्रकार की होती हैं, आग्नेय चट्टानें, अवसादी चट्टानें, रूपांतरित चट्टानें जो है। तो दोस्तों देख सकते हैं किस प्रकार ये हमारा स्थल मंडल है और इस पे कौन कौन से बातें हमें निकल के आती है, क्या क्या इंफॉर्मेशन हमें मिलता है। और लगभग हर परीक्षाओं में दोस्तों इस टॉपिक से प्रश्न आते ही रहते हैं, तरह तरह के प्रश्न आते रहते हैं। ये क्वेश्चन भी आ चुका है कि सर्वाधिक ऊंचाई माउंट एवरेस्ट, मरियाना गत सर्वाधिक गहरा स्थल मंडल पे सबसे गहरा जो स्थान है वो कौन सा है। चट्टानों में से दोस्तों ये पूछ सकता है कि डोलोमाइट हमें कौन से चट्टानों से प्राप्त होता है, या पिगमाइट हमें कौन से चट्टानों से प्राप्त होता है, ये कुछ भी पूछ सकता है दोस्तों। तो आपने देखा कि किस प्रकार ये एक अच्छा टॉपिक था और इम्पोर्टेंट भी था। हर एग्जाम के दृष्टिकोण से अगर देखें तो ये एक अच्छा टॉपिक कहा जा सकता है। तो आपने देखा कि कैसे जो है इसमें क्या क्या चीजें निकल करके आई और क्या क्या जानकारियां हमसे मिली। तो दोस्तों आज का हमारा उद्देश्य यही था कि आपको स्थल मंडल के बारे में बताया जाए। ये हमारा तीसरा वीडियो है और आगे भी दोस्तों मैं जियोग्राफी के नए नए टॉपिक्स को लेकर के आता रहूंगा और आपको बहुत सारी चीजें बताता रहूंगा जो है। तो दोस्तों हमारे साथ जुड़े रहिएगा और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हमारे अगले आने वाले बहुत सारे वीडियोस को मैं एक पूरा सीरीज बनाने वाला हूं। हमारा कंप्लीट जीएस सेशन रहेगा और मैं पूरा अभी तो जियोग्राफी का पूरा एक सीरीज में जो है वीडियो में बनाऊंगा। तो दोस्तों ताकि आप हमारे आने वाले वीडियो से जुड़े रहें तो इसलिए दोस्तों हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।